लोकेश भाई, इंसान के साथ होली कैसी रही? रंग कम, डंडे ज्यादा पड़े। अरे 2 + 2 कितना होता है? 4। गलत, जंगल में 22 होता है। मुझे मत पियो, कैंसर होता है। और मुझे पियो, भूल जाओ। ब्रेकिंग न्यूज, शेर चुनाव लड़ रहा है। वादा करता हूँ रोज एक ही आदमी खाऊं। जज साहब, इंसान मुझे ही क्यों काटते हैं? क्योंकि तू सुबह जल्दी उठा देता है। फोन भाई, तू इतना स्मार्ट कैसे? क्योंकि मैं बंदरों से नहीं पूछता। डॉगेश भाई, इंसान कैसा है? खाना देता है, फिर वीडियो बनाता है।